नमस्कार। आयुर्वेदिक उपचार नंबर 1 में आपका स्वागत है। मैं विकास चौहान। दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे ही होंगे। दोस्तों, जहां भी रहें खुशहाल रहें और गलत लोगों की संगत में ना रहें। दोस्तों, आप लोग के लिए मैं बहुत ही बढ़िया वीडियो लेकर आया हूं, बहुत ही अच्छा उपाय लेकर आया हूं। तो आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकॉन प्रेस कर लें। दोस्तों, धीरे धीरे गर्मी का मौसम चला गया और ठंडी का मौसम आने वाला है। तो इससे पहले मैं आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा उपाय लेकर आया हूँ। बहुत ही अच्छा उपाय। दोस्तों, आम दिनचर्या में आजकल आप देख रहे हैं ठंडी आते ही खांसी जुकाम शुरू हो जाता है लोगों में। तो दोस्तों, आज मैं बहुत ही अच्छा उपाय लेकर आया हूँ। दोस्तों, आप लोग ग्वारपाठा का नाम सुने होंगे, जिसे लोग इंग्लिश में एलोवेरा भी कहते हैं। तो आपके डिस्प्ले पर चल रहा है। आप मेरा वीडियो जहाँ से भी देख रहे हैं अपने भाषा में इसे आप जो भी समझे। दोस्तों, ग्वारपाठा एलोवेरा का रस निकाल लें। रस निकालने के बाद उसमें पीसी हुई सौंठ, दोस्तों जो मसाला में प्रयोग होने वाला सौंठ है, मैं उसी सौंठ की बात कर रहा हूँ और आपके डिस्प्ले पर सौंठ भी चल रहा है। आप जो भी चीज़ें मैं बताता हूँ आप अच्छे से उसे एक बार ज़रूर देखें। दोस्तों, विधि ध्यानपूर्वक सुने। एलोवेरा का जूस 50 ग्राम निकाल लें और उसके बाद आधे चम्मच सौंठ का पाउडर मिला लें और उसके बाद दोस्तों इसमें आप अच्छी गुणवत्ता वाली, दोस्तों मैं जब भी वीडियो बनाता हूं तो आप लोग को हमेशा अच्छे चीज़ का ही प्रयोग करने के लिए बताता हूं। तो दोस्तों, अच्छे गुणवत्ता वाली शहद देहात की मिल जाए, जंगलों की मिल जाए, जो बिल्कुल नेचुरली होती है तो अच्छा है, नहीं तो आप ब्रांडेड शहद ही यूज करें। दोस्तों, शहद को 2 चम्मच मिलाएं। उसके बाद जिस भी भाई या बहन को खांसी की समस्या हो या कफ की समस्या हो तो वो रोज़ाना प्रयोग करें। दोस्तों, आप देखेंगे कि 2 से 4 दिन में ही अगर आप करते हैं तो आपको रिजल्ट बहुत बेहतर आने लगेगा। तो दोस्तों, जिस भी भाई या बहन को खांसी या कफ की समस्या हो तो वो ग्वारपाठा एलोवेरा यानी दोस्तों ग्वारपाठा एलोवेरा और सौंठ और शहद, ये तीनों का मिश्रण मैं विवरण में बताया भी हूँ और आपके डिस्प्ले पे मेरा विवरण चल भी रहा है। आप इसे अच्छे से देख लें और जिन भी भाई या बहन को ना समझ में आए तो वो डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर लें। मैं विधि सारी डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूँगा। दोस्तों, कैसा लगा मेरा उपाय आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।